क्यों सेठ जी कहाँ है? भाई साहब नमस्कार। भैया नमस्ते नमस्ते। बताइए भैया, कौन सी मोटरसाइकिल दूं आपको मैं? मोटरसाइकिल नहीं, बाइक चाहिए मुझे, बाइक। अरे हाँ हाँ भैया, वही मोटरसाइकिल को ही बाइक बोलते हैं। मोटरसाइकिल नहीं, घर से हमारा पापा ने मैं के भेजी कि बाइक लेके आना। अरे मोटरसाइकिल को ही बाइक बोलते हैं और बाइक को मोटरसाइकिल बोलते हैं भैया। तुम्हारे पापा को फोन लगा के पूछो कि मोटरसाइकिल को बाइक बोलते कि नहीं बोलते, पूछो एक बार। अरे यार बाइक की बोली, मोटरसाइकिल की नहीं बोली यार। लगा जो अभी। हेलो पापा, हाँ कहीं लेके आनो, एक बार बता दो। बाइक लानो बाइक। ये देख लो बाइक की कीड़ा में कहीं यार, तुम भी उल्टी सीधी बात कर रहे हैं यार। अरे भैया अब आपको कैसे समझाऊं, मैं मोटरसाइकिल को ही बाइक बोलते हैं। मोटरसाइकिल चाहिए ही नहीं मुझे। अरे तो बाइक चाहिए, बाइक। अरे उसको ही बाइक बोलते हैं, मोटरसाइकिल को ही। यार तो दिमाग खराब मत करो, एक यही शोरूम है और। अरे भैया तुम बात तो मानो। अरे मुझे बाइक चाहिए यार, तुम मोटरसाइकिल दिलवा। अरे पागल आदमी है रे ये।